તે હું છું અંકુર રાવલ, સમાચારની શરૂઆત કરીએ. મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીએ કરી પોતાના મનની વાત. સોશિયલ મીડિયા પર રૂપાણીએ વિડિયો કર્યો પોસ્ટ, કહ્યું કે ગુજરાતને ભ્રષ્ટાચાર મુક્ત કરવાનું સપનું કરાશે સાકાર. સરકારે અનેક વિભાગોમાં ચાલતી ગફલતો કરાવી છે બંધ. રૂપાણીએ કહ્યું કે મહેસૂલ અને આરટીઓને ઓનલાઈન કરીને વચેટિયાઓની હાટડી બંધ કરી. પ્રધાનમંત્રી મોદીએ શરૂ કરેલો યજ્ઞ હાલની સરકારે ચાલુ રાખ્યો છે. એન્ટી કરપ્શનને ખૂબ મજબૂત બનાવ્યું, લીગલ એડવાઇઝર આપ્યા. રૂપાણીએ દાવો કર્યો કે ભ્રષ્ટાચારને ગુજરાતમાંથી ઉખાડી ફેંકવા માટે લડાઈ લડી રહ્યા છીએ. રાજ્યમાં ભ્રષ્ટાચારની અનેક લોકોની હાટડીઓ અમે બંધ કરાવી, ઓનલાઈન કામથી પારદર્શિતા આવી. મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીના ભ્રષ્ટાચારના વીડિયો મુદ્દે કોંગ્રેસના પ્રહાર. કોંગ્રેસ પ્રવક્તા મનીષ દોશીએ કહ્યું, સમગ્ર સરકાર ભ્રષ્ટાચારમાં ગળાડૂબ, રૂપાણી ભાજપમાં લડી રહ્યા છે આંતરિક લડાઈ. મુખ્યમંત્રી રૂપાણીનું 191 કરોડનું એરક્રાફ્ટ અમદાવાદ એરપોર્ટ પરથી ભરશે ઉડાન. ટ્રાયલ બેઝ પર એરક્રાફ્ટ ભરશે ઉડાન. વિવાદોથી બચવા એરક્રાફ્ટ ઉડાન માટે સરકાર દ્વારા કોઈ કાર્યક્રમ ન રખાયો. રાજકોટના ભરૂડી ટોલ નાકા પર મંત્રી જયેશ રાદડિયાએ કરી ટકોર. કર્મચારીઓને લાંબી લાઇન ક્લિયર કરવા કર્યો આદેશ. રાદડિયા કર્મચારીઓના ફોટા સામે આવ્યા. ભાજપ નેતા અલ્પેશ ઠાકોરે ફરી ઉઠાવ્યો સરકાર સામે આવાજ. એલઆરડીની ભરતી મુદ્દે અલ્પેશ ઠાકોરે મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીને લખ્યો પત્ર. મેરિટ લિસ્ટ ફરી બહાર પાડવા માંગ. નવસારીની વિજલપુર ભાજપમાં ભડકો. પાલિકા પ્રમુખ જગદીશ મોદી સહિત 150 કાર્યકર્તાઓએ આપ્યું રાજીનામું. વિજલપુર શહેરના પ્રમુખ અને મહામંત્રી સિવાય તમામે રાજીનામા આપ્યા. પૂર્વ એમએલએ કાઉન્સિલની સર્કિટ હાઉસ ખાતે યોજાઈ બેઠક. બેઠક બાદ પૂર્વ ધારાસભ્યો પ્રદીપસિંહને મળવા પહોંચ્યા. પેન્શન ભથ્થા સહિતની સગવડો આપવા કરશે રજૂઆત. અમદાવાદના જગન્નાથ મંદિરના ટ્રસ્ટી મહેન્દ્ર ઝાનો વીડિયો વાયરલ. કેમેરામેન સાથે બવાલ કરતો વીડિયો વાયરલ. કવરેજ કરવા આવેલા કેમેરામેનનો કેમેરો કરાવ્યો બંધ. ડીપીએસ સ્કૂલની ટ્રસ્ટી પૂજા મંજુરા શ્રોફ અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કમિશનર વિજય નહેરાને મળવા પહોંચી. નિત્યાનંદ આશ્રમ વિવાદ બાદ ગાયબ હતી પૂજા મંજુરા શ્રોફ. વિશાલ ગોસ્વામી ગેંગ સામે ગુજસી ટોકનો મામલો દાખલ. વિશાલને જેલમાંથી બહાર લાવવાની કાર્યવાહી. એક બે દિવસમાં વિશાલને ક્રાઇમ બ્રાન્ચ લાવવામાં આવશે. વિશાલની મિલકત પણ કરાશે જપ્ત. બિનસચિવાલય ક્લાર્કની પરીક્ષા રદ થયા અને એક મહિનો વીતવા છતાં નવી તારીખ નથી થઈ જાહેર. ગેરરીતિની તપાસ બાદ જવાબદારો સામે નથી લેવાયા પગલાં. ગેરરીતિ આચરનારા વિદ્યાર્થીઓ સામે ક્યારે પગલાં લેવાશે તે અંગે પણ પ્રશ્નાર્થ. તો પરીક્ષા રદ થવાના નિર્ણયથી વિદ્યાર્થીઓ જોશ વધ્યો. વિદ્યાર્થીઓ કરી રહ્યા છે તૈયારી. રાજ્યના 6.5 લાખ વિદ્યાર્થીઓને પોતાના ભવિષ્યની ચિંતા. પરીક્ષાની તારીખ વહેલી તકે જાહેર કરાય તેવી માંગણી. વડોદરાની એમએસ યુનિવર્સિટીમાં બોગસ ડિગ્રીનો મામલો સામે આવ્યો. વર્ષ 2019માં વેરિફિકેશન માટે આવેલી 20 ડિગ્રી નીકળી બોગસ. બોગસ ડિગ્રી સામે કાર્યવાહી કરવાને બદલે માત્ર બોગસ ડિગ્રી ધારકોને જાણ કરીને સંતોષ માન્યો. બોગસ ડિગ્રી મામલે યુનિવર્સિટી દ્વારા પોલીસ ફરિયાદ ન કરાતા સેનેટ મેમ્બરે ફરિયાદ કરવા માટે કરી માંગ. બોગસ ડિગ્રી કાંડમાં ભાજપના હોદ્દેદારોનો હાથ હોવાની વ્યક્ત કરી આશંકા. અગાઉ પણ ભાજપના હોદ્દેદારો ઝડપાયા હતા. બોગસ ડિગ્રી અંગે વાઇસ ચાન્સેલર પરિમલ વ્યાસે કહ્યું કે તપાસ ચાલુ છે. તપાસ બાદ લીગલ એક્શન લેવાશે. એફઆઈઆર નોંધાશે કે કેમ તેના વિશે વીસીએ જવાબ આપવાનું ટાળ્યું. એમએસ યુનિવર્સિટીમાં બિન શૈક્ષણિક જગ્યાઓ પર કરાશે ભરતી. 548 બિન શૈક્ષણિક જગ્યા ભરવા માટે સરકારે યુનિવર્સિટીને આપી મંજૂરી. છેલ્લા 2 દાયકાથી 932 જગ્યાઓ હતી ખાલી. તો ફરી એકવાર દિલીપ સંઘાણી ગુજકોમાં સોલના ચેરમેન બન્યા. ચેરમેન પદે દિલીપ સંઘાણીની બિનહરીફ વરણી થઈ. તો વાઇસ ચેરમેન તરીકે ગોવિંદભાઈ પરમારની વરણી. મગફળીના ખેડૂતોને પડ્યા પર પાટું. 2 મહિના પછી પણ ખેડૂતોને નથી ચૂકવાયા નાણાં. નવેમ્બર મહિનામાં વહેંચેલી મગફળીના નાણાં ન મળ્યાનો આરોપ. ધોરાજી ભાણવડ કલ્યાણપુર ખંભાળિયામાં ખેડૂતોને નથી મળ્યા નાણાં. વેરાવળ જેતપુર કોડીનારમાં પણ નાણાં ન મળ્યાનો ખેડૂતોનો દાવો. ખેડૂતો 2 મહિનાથી યાર્ડના ખાઈ રહ્યા છે ધક્કા. ગુજરાતમાં ફરી તીડ સંકટ ઘેરાયું. કચ્છ નડાબેટની ભારત પાકિસ્તાન બોર્ડરની ફેન્સિંગ પર દેખાયા તીડ. બોર્ડર પરથી લાખોની સંખ્યામાં તીડનું ઝુંડ આવતું દેખાતા ખેડૂતોમાં ચિંતાનો માહોલ. તીડનું ઝુંડ ફરીથી બનાસકાંઠામાં આવવાની દહેશત વચ્ચે ઝુંડનો વીડિયો થયો વાયરલ. નડાબેટ 0 પોઈન્ટ નજીક તીડના ઝુંડનો વીડિયો વાયરલ. તીડ રોકવા માટે તંત્ર એલર્ટ મોડ પર.
बनासकांठा में फरी तीड़ खतरो, गुजरात की 200 किलोमीटर दूर बाड़मेर में देखाया तीड़। तीड़ सौथी मोटू झुंड बॉर्डर पर देखाता बनासकांठा में केन्द्र की बे टीमों तैनात कराई। मोड़ासा मार्केटिंग यार्ड पर खेडूतों की लांबी लाइन, टेकाना भावे मगफली वेचवा लागी लांबी लाइन। बे मास करता वधु समय वीतवा छता खेडूतों की लाइनों यथावत, 50% खेडूतों पासे थी पण नथी खरीदाई मगफली। धोराजी में मार्केटिंग यार्ड में मगफली की धरखम आवक, वहला सवार थी मार्केटिंग यार्ड बहार खेडूतों की लांबी लाइनों लागी। मगफली वेचवा आवेला खेडूतों की 1 किलोमीटर सुधी लांबी लाइन लागी। अरवली में युवतीना शंकास्पद मौतनो मामलो, साबरकांठा एसपी और एनसीबी तपास में जोड़ाई, शंकास्पद लोगों की कराई पूछपरछ। अमदावाद वस्त्राल में मोटा भाई नाना भाई पर कर्यो छरी वड़े हुमलो, मोटो भाई कई काम न करते होवाथी नाना भाई ने आप्यो ठपको, ठपको आपता उश्केराई मोटा भाई नाना भाई पर हुमलो कर्यो, घटना सीसीटीवी में कैद। अमदावाद में रस्ता पर पड़ेला बिनवारसी वाहनों ने खसेड़वानुं काम एएमसी करशे, पुलिस साथे संकलन करी करशे कामगीरी। वाहनों स्क्रेप ने कारण रस्ता पर थाय छे दबाण, दबाण हटावानो निर्णय। द्वारकाना खंभाळियानी साकेत होस्पिटल फरी विवाद में, डॉक्टर सोमात चेतरियानी बेदरकारी थी युवकना मौतनो आरोप, युवकना परिजनोए होस्पिटल में मचाव्यो हुबाळो, डॉक्टर सामे नोंधावी फरियाद। वेरा वसूलात राजकोट महानगरपालिकाए कार्यवाही, राजकोट शहर में कुल 125 मिलकतों करी सील, 68,97,000 रूपयानी करी वसूलात। जाहिर में गंदगी फैलावा मामले एमसी की लालांक, सुभाष ब्रिज नंदनवन और कावेरी कॉम्प्लेक्स ने एमसीए लगाव्यु सील, पुलिस की हाजरी में कार्यवाही। जामनगर में जिला पंचायत की सामान्य सभा बनी तोफानी, सामान्य सभा में कांग्रेस भाजपा सामसामे सूत्रोच्चार, सीएए एनआरसी मुद्दे चर्चा दरमियान गरमायो माहौल। राजकोटना किशानपरा चौक में मिले मृतदेह, मिलकत पचावी पाड़वाना उद्देश्य थी बनेवीए साड़ा की हत्या कर प्राथमिक तारण, पुलिसे सीसीटीवी फुटेज आधार तपास हाथ धरी। वडोदरा डभोई कुंवरपुरा गा युवक की हत्या, 5 शख्सों 6,500 करी हत्या, 5 हत्यारा की पुलिसे करी धरपकड़। राजकोट बस स्टेड पुलिस चौकी में मिस फायरिंग मामलों, घटना बाद बस स्टेड में अफरातफरी माहौल, घटना बाद स्थिति सीसीटीवी फुटेज सामने आया, युवक पुलिस चौकी की अंदर गया बाद थोड़ी द्वार में फायरिंग थू। वाकानेर ठिकरियाली गाम नजीक फायरिंग में एक युवक इजाग्रस्त, इजाग्रस्त युवक राजपरा होने आयु, पुलिस समग्र मामले तपास हाथ धरी। पीएसआई विरुद्ध हत्या गुनो दाखिल करवा मृतकना परिजनों की मांग, वनडे क्रिकेट मैच की टिकट खरीदनू कही हिमांशु ने बोलाव्यो होवानो परिजनों नो आक्षेप, फोन करीने पुलिस चौकीए बोलाव्या बाद हत्या करी होवानो आक्षेप। पुलिस चौकी में गोली बाकवादी थे मौतने मामले ए डिविजन पुलिसे पीएसआई चावड़ा की करी धरपकड़, पीएसआई चावड़ा विरुद्ध मानववध की कलम अंतर्गत नोधाई फरियाद, बेदरकारी थी मौत निपजावा गुनो थयो दाखिल। अमदावाद बोपल में मयंक गोस्वामी की हत्या सीसीटीवी सामने आया, आरोपी अल्पेश पटेल और तेना सागरितोए मयंकनु अपहरण करीने हत्या निपजावी होवानु सामने आव्यु, अल्पेश की पत्नी साथ मृतक ने प्रेम संबंध होवानी करी हत्या। बोरसद पामूल गामनी युवती की कैनेडा में थी हत्या, युवती ने तेना सासरियाओ त्रास आपता होवानो परिवारजनों कर्यो आक्षेप, तो 3 वर्ष पहला युवती कैनेडा में थी थी स्थायी। अंकलेश्वर सागबारा फाटक पास युवक नो आपघात, अगम्य कारणोंसर युवके झाड़ पर लटकीने आपघात कर्यो, गिरीश वसावा नामना युवके आपघात कर्यो। अमदावाद नारोलना लक्ष्मीनगर पास थी युवक नो मृतदेह मळ्यो, खुला प्लॉट में जाने व्यक्ति गळू कापीने हत्या निपजावेली हालत में मृतदेह मळ्यो, युवक की ओळख मेळवा पुलिसे तजवीज हाथ धरी। मोरबी में नकली पुलिस बनी ने तोड़ करता शख्सों झड़पाया, 2 शख्सों की धरपकड़, व्यापारियों ने फोन पर जूनू सोनू खरीदो छो कहीने तेओ धमकावता हता आरोपी। सुरेन्द्रनगर वढ़वाण में पेट्रोल पंपना कर्मचारी साथ बबाल, अजाण्या शख्सों 3 कर्मचारी ने ढोर मार मारी फरार, पेट्रोल भरवा बाबते बोलाचाली बाद उश्केराया था लोग, पुलिसे तपास हाथ धरी। वडोदरा लालबाग ब्रिजना स्लेबनो पत्थर तूट्यो, स्लेबनो भाग तूटता वृद्ध इजाग्रस्त, इजाग्रस्त वृद्ध ने सारवार माटे लई जवाया, अगाउ लालबाग ब्रिज की डिजाइन मुद्दे थयो हतो विवाद। द्वारकाना खंभाळिया नजीक हाईवे पर पुल जर्जरित, वाहन चालकों मौतना पुल पर थी रहा है पसार, पुल समारकाम करने मांगणी, रोज हजारों वाहनों पुल पर थाय पसार।
जामनगर में गैरकायदेसर दबाण ने लेने तंत्र की कवायत। शहर गुलाबनगर रोड पर एस्टेट विभाग द्वारा गैरकायदेसर बांधकामों दूर कराया। रेती काकरी धंधार्थियों सामे तंत्रए करी कामगिरी। अमदावाद में आवेली गुजरात विद्यापीठ में विद्यार्थियों नोंधाव्यो विरोध। विद्यापीठ में चरखो चलावीने विरोध नोंधाव्यो। उत्तरायण में सीएए विरोध में विद्यार्थियों पतंग उड़ाडवाना हता। पतंग जगावता पहला ज पोलीसे करी हती अटकायत। पाटण में प्रधानमंत्री आवास लाभ न मळता अरजदारों में रोष। जिला ग्राम विकास एजेंसीए अरजदारों हुबाड़ो। लायक होवा छतां आवास योजना लाभ नहीं मळतो होवानो आरोप। बनासकांठाना चेखला गाम नजीक कार पलटी। पाछळनुं टायर फाटता कार बनी बेकाबू। बेकाबू कार पलटी जता कार सवारोने सामान्य इजा। इजाग्रस्तोने सारवार अर्थे खसेड़ाया। डीसा तालुकाना बुराल गामना सरपंचने कराया सस्पेंड। शौचालयनुं बांधकाम न थयुं होवा छतां क्लियरन्स सर्टिफिकेट आपी देवाता सरपंचने कराया सस्पेंड। साबरमती जेल में कैदीओ माटे मोकळू मैदान। मोबाइल जामर ठप थई जता जेल में कैदीओ ने जलसा। लांबा समय थी जेल में जामर ठप थया होवा छता जेल तंत्र द्वारा कोई कार्यवाही नहीं। वडोदरा सेंट्रल जेल में वधु एक बिनवारसी मोबाइल मळ्यो। अगाउ चार नंबर बेरेक में मळ्यो हतो मोबाइल। गोधरा कांडनो आरोपी जेल में नेटवर्क चलावतो होवानुं सामे आव्युं। गत महीना में जेल में कुल 30 मोबाइल झड़पाया हता। अमदावाद मुंबई वच्चे शुरू थती तेजस ट्रेन प्रथम दिवसे ज थई हाउसफुल। 19 जानुआरी की पहली ट्रीप थी हाउसफुल। तेजस ट्रेन की होस्टेस यूनिफॉर्म में दिखाशे गुजराती पहरवेश की झलक। तेजस लीधे रेलवे 32 ट्रेनों समय में 5-10 मिनिट करशे फेरफार। तो प्रथम दिवसे देश की प्रथम खानगी ट्रेन तेजस कराशे विरोध। रेलवे मजदूर संघ और रेल संघर्ष समिति खानगीकरण करशे विरोध। सूरत स्टेशन पर ट्रेन कराशे विरोध। भरूचना अंकलेश्वर और राजपीपड़ा चौकड़ी पर सर्जाय अकस्मात। कार डंपर और ट्रक वच्चे अकस्मात सर्जाय। सदनसीबे अकस्मात में कोई जानहानि नहीं। टोल प्लाजा पर फास्टेग फरजियात कराता कैश माटे मात्र एक लेन रखाई। फास्टेग लगाव्या विनाना वाहन फास्टेग की लेन में जशे तो थशे दंड। फास्टेग की लाइन में भूल थी एंट्री करनार पासे वसूलाशे बमणो दंड। तो टोल प्लाजा में आज थी फास्टेग थयुं फरजियात। फास्टेग अमल थता ज सिस्टम में सर्जाई खामी। केटलाक फास्टेग लॉकेट न थवानी उठी फरियाद। सिस्टम की खामी थी अनेक मुसाफरोए भोगवी पड़ी मुश्केली। टोल प्लाजा पर फास्टेग अमलीकरण बाद जोवा मळ्यो व्यवस्थानो अभाव। टोल प्लाजा में फास्टेग सेंटर पर देखायुं ताळुं। समयसर फास्टेग सेंटर न खुलता मुसाफरोने बमणो टोल टेक्स चूकवानी नौबत आवी। अमदावादना निकोलनी चाणक्य विद्यासंकुल में एडमिशन माटे लागी लाइन। जुनियर केजी में एडमिशन माटे कड़कड़ती ठंडी में मोड़ी रात थी वालीओ लाग्या लाइन में। वालीओ गाडला और गोधड़ा लईने लाइन लगावा पहोंच्या। सूरत में सरकारी शाला में एडमिशन माटे लागी लांबी लाइन। खानगी शाला ने बदले सरकारी शालाओं में वध्यो धसारो। वर्ष 2020-21 माटे सरकारी शाला में एडमिशन माटे महाराजा कृष्णकुमार सिंहजी शाला में 1000 नुं वेटिंग। जम्मू कश्मीर पुलिसे जैशना मददगारों ने झड़प्या। दिल्ली में गणतंत्र दिवसे हुमला रची रहा था षड्यंत्र। जैशे मोहम्मद संगठन की करता था मदद। निर्भया दोषितों की फांसी टली। निर्भया दोषितों ने 22 जानुआरी नहीं थाय फांसी। कोर्टे जेल पास मांगे रिपोर्ट। कोर्टे 22 जानुआरी डेथ वॉरंट कर जाहिर। निर्भया केसना दोषितों की फांसी में विलंब मुद्दे बोलिया प्रकाश जावड़ेकर। दिल्ली सरकार पर कर प्रहार। कहूं कि दिल्ली सरकार ने कारण दोषितों की फांसी में थी रो विलंब। प्रकाश जावड़ेकरे कहूं कि जो दिल्ली सरकारे समयसर नोटिस आपी होत तो दोषितों की अपील अधिकार अत्यार सुधी में पूरा थया होत अने पहला ज तेमने फांसी अपाई होत। एनजीओ पीए पैरी स्थापक योगिता भयानाए केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने लख्य पत्र। दिल्ली गैंगरेपना दोषितों ने फांसी आप मांग साथ फांसी आपे ते दिवस ने रेप प्रिवेंशन डे जाहिर करने रजूआत। तो 100 खबरों में हल रोकाईशू एक ब्रेक माटे। खरीदी करो चा वेलकम बैक। तो 100 खबरों में आगळ बात करिए। बिहार विधानसभा की चूंटणी मुद्दे अमित शाह की स्पष्टता। कहूं कि नीतीश कुमार की आगेवानी में बिहार की चूंटणी लड़ीशू। भाजप ने जेडीयू साथ मिलकर विधानसभा की चूंटणी लड़ीशू।
एनपीआर मुद्दे आवतीकाले दिल्ली खाते गृह राज्यमंत्री नित्यानंद राय की अध्यक्षता में मळशे बैठक। गृह विभाग सचिव सहित तमाम राज्य मुख्य सचिव रहेशे हाजर। दिल्ली में मुस्लिम समाज द्वारा राष्ट्रीय उलेमा कॉन्फरेंस आयोजन। सीएए समर्थन में योजाई कॉन्फरेंस जमा आरएसएस नेता इंद्रेश कुमार हाजर रहा। अमुक शख्सों सीएए और एनआरसी विरोध दर्शाया। केन्द्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर कांग्रेस पर वार। कहूं कि 1984 रमखाण में दोषितों ने कांग्रेस शरण आपी थी। जस्टिस ढींगरा कमीशन की रिपोर्ट में खुलासो। आ नरसंहारनी नहीं थई योग्य तपास। प्रकाश जावड़ेकरे कहूं कि रिपोर्ट मुजब स्पष्ट है कि कांग्रेसे दोषितों विरुद्ध कार्यवाही नहीं करी परंतु दोषितों ने संरक्षण आपवानुं काम कर्युं। रिपोर्ट में बे त्रण बातों सामे आवी छे। तोफान में 3000 शीखों ने जीवता सळगावाया। घर में लूंट थई घर सळगाव्या। आ तमाम बातों तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधीए समर्थन कर्युं। दिल्ली विधानसभा की चूंटणी ने लईने कांग्रेस की इलेक्शन कमिटी की बैठक मळशे। सोनिया गांधी निवासस्थाने कांग्रेस की बैठक मळशे। उम्मीदवारों नाम पर लागी शके छे मोहर। दिल्लीना नायब मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी स्थापक सदस्य मनीष सिसोदियाए भर्यो उम्मेदवारी फॉर्म। मनीष सिसोदियाए पोताना मतविस्तार पटपरगंज थी करी उम्मेदवारी। मनीष सिसोदियाए 70 में 70 बैठक जीतवानो विश्वास व्यक्त कर्यो। दिल्लीना मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने वधी शके छे मुश्केली। अरविंद केजरीवाल सामे कांग्रेस दिवंगत मुख्यमंत्री शीला दीक्षित की पुत्री ने उतारी शके छे मैदाने। नवी दिल्ली विधानसभा बैठक पर लतिका दीक्षित सैयद ने मिली शके छे टिकट। शिवसेना नेता संजय राउते इंदिरा गांधीवाला निवेदन पर कर्यो खुलासो। कहूं कि इंदिरा गांधी ने जवाहरलाल नेहरू माटे सम्मान। मात्र इंदिरा नहीं परंतु तमाम नेताओं करीम लाला ने मळवा जता हता। बिहार विधानसभा चूंटणी माटे भाजपे जेडीयू समक्ष टिकट वेचणीनो प्रस्ताव मूक्यो। भाजपे जेडीयू ने चूंटणी लड़वा माटे नवी फॉर्म्युला आपी। भाजपे जेडीयू समक्ष 50-50 प्रस्ताव मूक्यो। राम मंदिर की डिजाइन मुद्दे दिल्ली में मंथन। सरदार पटेल ट्रस्ट मार्गदर्शन हेठ मुकवामां आवशे प्रतिमा। पर्यटन विभागे सरदार पटेल ट्रस्ट साथ कर्यु एमओयू। बैठक में यूपी केटलाक अधिकारी रहेशे हाजर। पीएमसी बैंक कौभाड़ मामलो। सुप्रीम कोर्टे एचडीआईएल निर्देशक राकेश और सारंग वाधवान जामीन पर लगावी रोक। बन्ने ने आर्थर रोड जेल में मोकलाया। 26 जान्युआरी उरी जेम सेना कैम्प पर आत्मघाती हुमला षड्यंत्र। जैश और हिजबुले षड्यंत्र रच्यू होवाना इनपुट। षड्यंत्र में विदेशी आतंकवादियों पर सामिल होवानी मिली माहिती। आतंकियों की मदद करना डीएसपी देवेंद्र सिंह ने झटको। बहादुरी माटे अपायलो शेरे कश्मीर पुलिस एवोर्ड परत लेवायो। आतंकी साथ डीएसपी नाम आता कार्यवाही। आतंकी साथ घरोबो धरावता डीएसपी देवेंद्र सिंह ने डिस्मिस करवा माटे भलामण कराई। देवेंद्र सिंह ना घरे थी चिनार कोर्प्स ना नक्शो मिली आव्यो। साथ रूपया 7.5 लाख की कैश पण मिली आवी। जम्मू कश्मीर में एनसी नेता उमर अब्दुल्ला ने पोताना निवासे कराया शिफ्ट। पोताना घर में नजर कैद रहेशे उमर अब्दुल्ला। छेल्ला 163 दिवस थी हरिनिवास में उमर ने रखाया था नजर कैद। आरबीआई ना चौथा डेप्यूटी गवर्नर तरीके माइकल पात्रा की निमणूक। विरल आचार्य राजीनामू आप्या बाद माइकल पात्रा विरल आचार्य नु स्थान लेशे। पात्रा नो कार्यकाल 3 वर्ष नो रहेशे। ओडिशा ना कटक में ट्रेन ना 4 कोच पाटा पर नीचे उतरिया। लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस ना 4 कोच पाटा पर नीचे उतरी जता केटलाक यात्रीओ थया इजाग्रस्त। अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप सामे महाभियोग की कार्यवाही हाथ धराशे। 21 जान्युआरी सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस की अध्यक्षता में ट्रंप सामे महाभियोग की कार्यवाही हाथ धराई शके छे। गृह में रिपब्लिकन की संख्या वधु होवाथी ट्रंप ने राष्ट्रपति पदे थी हटावानी शक्यता नहीवत। नापाक पाकिस्तान माटे चीन फरी आव्यु मैदाने। चीने फरीथी पाकिस्तान माटे यूएसएनसी में कश्मीर मुद्दों उठाव्यो। चीन की मांग ने लईने यूएनएससी में बंद बारणे कश्मीर मुद्दे कराई चर्चा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कश्मीर मुद्दे पाकिस्तान और चीन ने पड़ी फटकार। बंद बारणे थयेली बैठक में पाकिस्तानी मांग ने कोईए न आप्यो साथ। ब्रिटन फ्रांस अमेरिका और रशिया सहित देशों मांग फगावी। चीन सिवाय कोईए न आप्यो समर्थन। पाकिस्तान पीएम इमरान खान वर्षना अंत में आवी शके छे भारत। शांघाई सहयोग संगठन की बैठक में भाग लेवा माटे इमरान खान आवी शके छे भारत। भारत में थशे शांघाई सहयोग संगठन की यजमानी। तो 100 खबरों में हाल समय थयो छे ब्रेक नो। लईए ब्रेक।
વેલકમ બેક. તો 100 ખબરોમાં આગળ વાત કરીએ. આવતીકાલે ભારત અને ઓસ્ટ્રેલિયા વચ્ચેની વન ડે મેચમાં મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણી પણ રહેશે હાજર. મેચને લઈને ચુસ્ત પોલીસ બંદોબસ્ત ગોઠવાયો. 450 પોલીસ કર્મીઓનો બંદોબસ્ત ગોઠવાયો. 250 જેટલા પ્રાઇવેટ સિક્યુરિટી ગાર્ડ પણ ઉપસ્થિત રહેશે. રાજકોટમાં ભારત અને ઓસ્ટ્રેલિયા વચ્ચે યોજાશે મેચ. મેચ પહેલા કાળાબજારમાં વેચાઈ રહી છે ટિકિટ. કાળાબજારીઓ 800 વાળી ટિકિટો 2000 થી 3000માં વેચી રહ્યા છે. કાળા કારોબારથી મેચ રસિકો પરેશાન. ભારત ઓસ્ટ્રેલિયા વચ્ચે વન ડે સિરીઝની બીજી મેચમાં ઋષભ પંત ટીમમાંથી બહાર. ઋષભ પંતને પ્રથમ મેચ દરમિયાન થઈ હતી ઈજા. હેલ્મેટ પર બોલ વાગતા ઈજા થવાને કારણે નહીં રમી શકે રાજકોટ વન ડેમાં. લદ્દાખમાં આઈસ હોકી એક્ઝિબિશન મેચ ધ લાસ્ટ ગેમ કાર્યક્રમ અંતર્ગત રમાઈ મેચ. પર્યાવરણ બચાવોનો અપાયો સંદેશ. બીસીસીઆઈનું ભારતીય ખેલાડીઓનું કોન્ટ્રાક્ટ લિસ્ટ જાહેર. ખેલાડીઓના કોન્ટ્રાક્ટ લિસ્ટમાંથી ધોનીની બાદબાકી. ગત વર્ષે મહેન્દ્રસિંહ ધોનીને એ કેટેગરીમાં સમાવ્યો હતો. એ બી સી કેટેગરીમાં મહેન્દ્રસિંહ ધોનીનો સમાવેશ નહીં. વિરાટ, રોહિત, જસપ્રીત બુમરાહનો એ પ્લસ ગ્રેડમાં સમાવેશ. ઓક્ટોબર 2019 થી સપ્ટેમ્બર 2020 સુધીનું કોન્ટ્રાક્ટ લિસ્ટ. કાજોલની શોર્ટ ફિલ્મ દેવીનો લુક રિલીઝ. ફિલ્મમાં 9 મહિલાની વાત કરવામાં આવી છે જે એક નાના રૂમમાં રહે છે. આ 9 મહિલાઓ પોતાના જીવનમાં ઘણું બધું સહન કરી ચૂકી હોય છે. તેઓ પોતાની વાતને દેશની સામે મૂકે છે. કપલ પ્રિયંકા ચોપરા અને નિક જોનાસ ફરી એકવાર મ્યુઝિક વિડીયોમાં સાથે દેખાશે. જોનાસ બ્રધર્સ અને તેમની પત્નીઓ ફરીવાર વોટ મેન ગોટા ડુ વિડીયોમાં સાથે દેખાશે. અજય દેવગણના કરિયરની 100મી ફિલ્મ તાનાજી ધ અનસંગ વોરિયર 100 કરોડ ક્લબમાં સામેલ. રિલીઝના 6 દિવસ બાદ ફિલ્મે આટલું કલેક્શન કર્યું છે. કાર્તિક આર્યન અને સારા અલી ખાન સ્ટાર લવ આજકલ ફિલ્મની સિક્વલનું ફર્સ્ટ પોસ્ટર રિલીઝ. ડિરેક્ટર ઇમ્તિયાઝ અલીની આ ફિલ્મમાં કાર્તિક અને સારા વીર અને જોરના રોલમાં છે. તો 100 ખબરોમાં હાલ બસ આટલું જ. આગળ જુઓ વાયરલ ટ્રુથ મારા સહયોગી નિશેષ રાજ્યગુરુ સાથે.